तो दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप Vivo T3 Ultra 5G फ़ोन के आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे एक सेटिंग देख सकते हैं मोन ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है। इस सेटिंग को आपको ऑन कर देना है, उसके बाद आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। ऐसा और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊँगा जिसको करने के बाद आपका Vivo T3 Ultra 5G का आवाज़ बहुत ही इन्हेंस हो जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पर मिलेगा। तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप अपने Vivo T3 Ultra 5G फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा मीडिया वॉल्यूम, इसको फुल कर देना। इससे भी आपका साउंड बहुत ही इंक्रीज हो जाता है। तो इस सेटिंग को करने के बाद आपको बैक आना है। अब आपको यहाँ पर आना है शॉर्टकट एसेबिलिटी पे। उसके बाद नीचे आना है, यहाँ पे आपको एसेबिलिटी पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने बाद आपको ऑडियो एडजस्टमेंट का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको इस पर क्लिक कर देना। आप डायरेक्ट मोनो ऑडियो सर्च कर देंगे तब भी यह सेटिंग आपको मिल जाएगा। यहाँ पर आने बाद मोनो ऑडियो सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है, तो इस सेटिंग को इनेबल कर देना। इस सेटिंग को ऑन करने से आपका साउंड बहुत ही बूस्ट हो जाता है। तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली कर देना है। अब आपको इस सेटिंग को कंप्लीट करने के बाद आपको बैक आना है। चलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ, वह बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है। नीचे आने के बाद आपको अबाउट फ़ोन पर क्लिक करना है। अबाउट फ़ोन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करना है। और बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा। तो यहाँ पर 7 बार क्लिक करने के बाद अब आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पर सिस्टम का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आपको डेवलपर ऑप्शन पर क्लिक कर देना। अब आपको इसमें नीचे आना। मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ आपके Vivo T3 Ultra 5G फ़ोन के। यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग मिलेगा डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग बंद होगा, इसको ऑन कर देना। इसको ऑन कर देंगे तो आपका साउंड 10 गुना बढ़ जाएगा। यह आपके फ़ोन की आवाज़ को इन्हेंस करने के लिए दिया होता है। आपका स्पीकर से एकदम वॉल्यूम बहुत ही स्लो आ रहा होगा तब भी ठीक हो जाएगा। और अपने Vivo T3 Ultra 5G फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं तो आई कार्ड का वीडियो जरूर देख लीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।